अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आप देख रहे हैं एनपी शेफ चैनल। आई होप आप ठीक होंगे, मज़े में होंगे अपने घरों में। आज जो हम रेमेडी आपके लिए बना रहे हैं वो चेस्ट इन्फेक्शन की है। जैसे कि आजकल नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, बुखार हर घर में मौजूद है। मौसम चेंज हो रहा है तो बलगम जो है रुकने का नाम ही नहीं ले रही। तो इसके साथ बड़ों के साथ बच्चे भी बीमार हो रहे हैं। तो इसलिए हम लेके आ रहे हैं आज आपके लिए जो रेमेडी लाए हैं वो कहवा है। कहवे में बनाने के लिए आपको जिन इंग्रेडिएंट की ज़रूरत है वो 1 अदद लेमन, सौंफ, 1 टेबलस्पून, 2 छोटी इलायचियाँ सब्ज़ और 1 दालचीनी का टुकड़ा, 3 से 4 अदद लौंग चाहिए होंगे हमें, और 1 अदरक का टुकड़ा और ब्राउन शुगर, और हमें 3 कप पानी के चाहिए होंगे। जी व्यूवर्स, मैंने एक पैन ले लिया है। अब हम इसमें 3 कप पानी लेंगे। ये मैंने मेजरमेंट करके रखा था, 3 कप पानी। इसमें हम चीज़ें तब डालेंगे जब तक पानी का बॉयल ना एक आ जाए, बबल्स ना बनने शुरू हो जाएं। पानी में बबल्स बनने लग जाएं तो फिर मैं आप चीज़ें इसमें ऐड करूँगी। जी व्यूवर्स, देखिए हमारे पानी को बॉयल आ गया है। अब हम इसमें अदरक का एक टुकड़ा 1 इंच डालेंगे। ये जो मैं कहवा बना रही हूँ ये 1 कप के लिए है। अगर आपने 2 कप बनाने हो तो आप इसे डबल भी पानी, इंग्रेडिएंट्स को डबल कर सकते हैं और पानी को भी आप डबल कर देंगे। ये मैं 1 कप के लिए बना रही हूँ। ये मैंने दालचीनी का एक इंच का टुकड़ा इसमें ऐड कर दिया है। अदरक हमारे लिए इतना मुफीद है कि जो सांस की नाली में दुश्वारी होती है, सांस लेने में दुश्वारी पेश आती है, ये उसके लिए है। और जो लौंग है ये एंटीबैक्टीरियल है, या आपके जो बैक्टीरिया वगैरह है उनके लिए है। और ये दालचीनी का एक टुकड़ा ये भी एंटीबैक्टीरियल है। ये ऐसी शानदार चीज़ है कि अगर आपका गला दर्द कर रहा हो तो ये उसके लिए बहुत मुफीद है। और ये सब्ज़ इलायची है, ये आपके गले को भी साफ़ रखता है। और ये सौंफ 1 टीस्पून इसमें मैं ऐड कर दूँगी। और हम इसको इतना पकाएंगे कि ये 1 कप रह जाए। मैं इसकी फ्लेम जो है वो मीडियम रखूँगी ताकि ये हमारा जो कहवा है अच्छी तरह से पक के तैयार हो जाए। और अब हम इसके ऊपर कवर दे देंगे ताकि ये अच्छी तरह पक जाए। जी व्यूवर्स, हमारा कहवा पक के तैयार हो गया है। अब हम इसे क्या करते हैं, छान लेते हैं। जी व्यूवर्स, देखें मैंने इसे स्टेन कर लिया है। अब हम इसमें 1 टेबलस्पून हम इसमें ब्राउन शुगर ऐड करेंगे अपने टेस्ट के मुताबिक। अगर आप ज़्यादा लेते हैं तो आप ज़्यादा ले लें, अगर कम तो आप कम इसमें यूज़ कर सकते हैं। और इसमें चंद कतरे हम लेमन के ऐड करेंगे इस तरह से। जी व्यूवर्स, इस तरह से आप बना के दें घर में बच्चों को, बड़ों को। मेडिसिन लेने से बेहतर है कि आप देसी टोटके इस तरह से आजमाएं और इसे यूज़ करें। ये ज़्यादा फ़ायदेमंद है। इंशाल्लाह आपको इससे ज़रूर आराम आ जाएगा। आप इसे 3 दिन यूज़ करें, सुबह शाम। इंशाल्लाह अल्लाह ताला आपको शिफा देगा। और ये थी आज की हमारी रेमेडी। इसे ज़रूर ट्राई करें और अपना फीडबैक ज़रूर दें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। हाज़िर होते हैं हम एक नई रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।